मैं सब पूछिए। मेरा नाम शीतल दास गुप्ता है और मैं एक स्टूडेंट हूँ क्लास 10 का। मैं आपसे ये जानना चाह रहा था सर कि एक लेडी जो अपने हस्बैंड से शादी करती है तो उसे कितना हद तक जाए उसे प्यार करे, प्यार कितना होता है। मैं सबका सवाल है कि जब एक औरत अपने हस्बैंड से शादी नहीं, एक आदमी से शादी करके हस्बैंड बन जाता हो, हस्बैंड से शादी करने की ज़रूरत नहीं, अगर एक औरत एक आदमी से शादी करती है तो वो हस्बैंड बन जाता है, उससे कितना इख्तियार है, कितना प्यार करे, जितना ज़्यादा करे उतना अच्छा है, जितना ज़्यादा करे उतना अच्छा है। और शोहर के लिए भी, शोहर भी जितना ज़्यादा प्यार करे अपने बीवी से उतना अच्छा है, उतना अच्छा मोमिन हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। My name is Mrs. Hilary Pong, and I've come here especially to ask you this question, which has been playing on my mind from the time I was a kid. Yes, Sister Hilary, you're most welcome to ask the question. Hilary, who climbed Mount Everest? That's Hilary. Yes, Sister, most welcome to ask the question. Adam and Eve had two sons, right? Yes. Cain killed Abel. Fine. And how is this big world come around? Can you explain this to me? I have asked priests, I have asked bishops, I have asked everyone in this world that I have come around. I've been to Australia, Taiwan, Singapore, all over, but nobody can give me this explanation. So kindly, I request you, Mr. Zakir Naik, I've been longing to meet you, to ask you not only this question, but many other questions, if I get a chance. I hope you understand Urdu, Hindi, because very backward in Urdu and Hindi. If you can explain into English and then translate it in your Urdu, I don't mind. Okay, sister. First, I'll give the answer. Because you're a non-Muslim, I'll give an exception. Normally, when I speak in English, I only answer in English. If I speak in Urdu, I only answer in Urdu. I'm more comfortable with English. So I'll give you an opportunity, sister. The sister asked a question that Adam had two sons, Cain and Abel. In Islam also, in the Quran, Habil or Qabil. So, how did the human race come into existence? She's trying to say indirectly that when the two sons were there, and from them, how more children were born? Does it mean that they did incest? Incest means having sexual relationship with the close relatives. That's the question, correct, sister? No. They may be having with animals for all you know. Some people do look like animals, like apes and baboons. So maybe they did have relationship with them. So what's the question then? My question is, how did this world come? I want to know the truth. How did the world come to know the truth of what? I want to know how did this such a big world come around? How did they come? That's what I'm telling you. How did it come into existence? Uh-huh. So that's what I'm telling you. Yeah. How did the world come into existence? According to the Quran, according to the Bible, the first pair of human beings were Adam and Eve, peace be upon them both. Both of them were the first human beings. And Allah says in the Quran, and I quoted that in my talk, in Surah Nisa, chapter number 4, verse number 1, Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. O humankind, reverence your guardian Lord who has created you from a single person and created like nature is made, and from it twins, multiple women and men. That means all of us, sister, are children of Adam and Eve. How are we children? Because they had children, and from them, there were many children. What people object to is that how come the children of Adam, peace be upon him, and Eve, peace be upon her, how did the children have sex among themselves, and how did the human race continue? The point to be noted, sister, is that the major concept of Islam about oneness of God, not to do idol worship, is the same from Adam alayhi salam till Prophet Muhammad, peace be upon him, sallallahu alayhi wasallam. But the minor points kept on changing. At that time, at the time of Adam, peace be upon him, the law was that the brothers and sisters born in the same delivery, they should not marry one another. The brothers and sisters born in the same delivery should not marry one another. So amongst the sisters and brothers who have not born in the same delivery, they married each other and they had children. Later on, when the human race kept on expanding, then the law came that the brothers and sisters should not have sexual relationship. That's what the Quran says in Surah Nisa, chapter number 4, verse number 22, 23, 24, that you cannot marry your mother, your sister, your daughter, and your mother's sisters, your brother's daughter, your sister's daughter, and a big list of mahram is given. So sister, previously the rule was that marrying amongst the same delivery was prohibited,
marrying from different delivery was permitted because there was only one pair of humankind. That's how the human race kept on expanding. And today, all the human beings, more than 6 billion of us sister, we have got the same common great, great, great grandparent, that is Adam and Eve, peace be upon them. Hope that answers the question, sister. Sister, hope that answers the question. There was no animal involved in between. If you have sex with animal, a human being is not born. I'm a medical doctor. Having sex with animal is called bestiality. I'm a medical doctor. If you have sex with animal, a human being is not born. So this human race came, our great grandparent was one common, that is Adam and Eve, peace be upon them. Hope that answers the question. We'll have the next question, shall we? Dr. Jackie Nayak, firstly, I'm greeting you as a namaste. And I am feeling very honored to talk with you, see you. My name is Ashok Kumar Vyas. I belongs from Hindu Brahmi and living in Bada Bazar. My question is, in previous day, I read in newspaper that one person in sleeping mood giving divorce to his wife is right or wrong? And what is the validity of this type of divorce? When he was sleeping, he tell talak, talak, talak and giving divorce to his wife. भाई साहब सवाल पूछे कि अभी उन्हें पेपर में पढ़ा कि एक आदमी ने नींद के अंदर अपने बीवी को तलाक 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 कहा. अगर कोई नींद के अंदर तलाक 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 कहता है तो क्या तलाक हो जाती है? तलाक होने के काफ़ी शरायत है, बहुत से है, वक्त नहीं है. लेकिन अगर कोई बिना होश, होश में नहीं है, चाहे वो शराब की हालत में है, चाहे वो नींद में है, अगर तलाक कहता है तो तलाक नहीं होती, चाहे नींद में हो या शराब की हालत में. शराब की हालत में भी आदमी का होश नहीं रहता है, या नींद के अंदर है, नींद में सोटा तलाक तलाक बोला तो तलाक होती ही नहीं. उसे होश में होना चाहिए. और तलाक के काफ़ी शरायत है. तलाक के पहले कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप मियां बीवी के अगर कुछ प्रॉब्लम होता है तो आपस में बैठ के बात करो. अगर बीवी ने ज़्यादा नमक डाले और तलाक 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 बोलना, ये तो है नहीं. बीवी को बोलो नमक कम चाहिए मुझे खाने में. तो कुरान और हदीस में आता है कि पहले मियाँ बीवी बैठ के बात करना चाहिए. और बात अगर नहीं सुलझती है तो कुरान मजीद में सूरह निसा में सूरह नंबर 4 आयत नंबर 35 में अल्लाह ताला कहते हैं कि अपॉइंट आर्बिटर फ्रॉम बोथ द साइड्स. मतलब एक आदमी को, बड़े आदमी को लेके आओ बीवी की तरफ से, एक बड़े आदमी को लेके आओ शोहर की तरफ से, बैठ के समझौता करो और मामला हल करो. फिर अगर नहीं होता है तो फिर तो इट टेक्स अ लॉन्ग टाइम. और फिर तरीका और डिटेल अगर आप चाहते तो मैं बोल सकता हूँ. और वो गुस्से में नहीं देना चाहिए, नशे की हालत में देना चाहिए, होश में देना चाहिए, काफ़ी शरायत है. वो बीवी हैस में नहीं होना चाहिए, शी शुड नॉट हैविंग मेंस्ट्रुअल पीरियड, बहुत से शरायत है. ये शरायत होने के बाद फिर तलाक होती है. उसका इद्दा पीरियड है 3 महीने का और काफ़ी प्रोसीजर है. लेकिन आपका मेन सवाल था अगर नींद की हालत में कोई तलाक देता है तो तलाक नहीं होती है. थैंक यू सर, होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन. हाँ भाई साहब, दूसरा सवाल. मेरा नाम है पी दालिया राव फ्रॉम एपी आंध्र प्रदेश. अच्छा, मेरा सवाल है, एक लड़की का शादी एक लड़का से हुआ. उन लोग 5 भाई आए लेकिन बड़ा भाई से शादी हुआ. अच्छा, वो मर गया. सेकंड वाला को शादी किया, वो भी मर गया. तीसरा को शादी किया, वो भी मर गया. लास्टली सबको शादी किया, लड़की भी मर गया. वो लोग मरने के बाद में किसकी बीवी है? भाई साहब, जो आपने सवाल किया है, आप बाइबल अगर पढ़ेंगे, बाइबल से लिया, बाइबल के अंदर इसका जिक्र आता है. ईसा अलैहिस्सलाम से एक शख्स पूछता है, या बाइबल से उठा है, बराबर? यस, बाइबल में इसका जिक्र है कि अगर एक औरत एक आदमी से शादी करती है, वो मर जाता है, फिर दूसरे आदमी से करती है, वो भी मर जाता है, फिर तीसरे से करती है, वो भी मर जाता है, फिर चौथे से, पाँचवें से, सातवें से, जन्नत में या आखिरत में वो किसकी बीवी होंगी, ये सवाल है, बराबर ना? हाँ, इसका जवाब ईसा अलैहिस्सलाम बाइबल में कहते They shall not die anymore. वो फिर से और नहीं मरेंगे. और इस्लाम में भी जब आखिरत में जाएंगे, जिस तरीके से अभी रिलेशनशिप है वैसी नहीं है, बराबर? आप मुझसे पूछेंगे, एक आदमी 90 साल की उम्र में मरता है, एक बच्चा 2 साल की उम्र में मरता है, आखिरत में क्या उम्र पे? हमने सोचे 90 साल का आदमी अगर वापस आखिरत में आएगा इतना बूढ़ा, तो अल्लाह ताला जब उठाएंगे इट विल बी समथिंग डिफरेंट. वो ज़रूरी नहीं कि आप 90 साल पे मरे तो 90 साल पे उठाएंगे. जन्नत में आप अल्हम्दुलिल्लाह तंदुरुस्त रहेंगे, आप समझ रहे हैं? तो उसी तरीके से खाना पीना, जिस तरीके से हम आज खा रहे पी रहे हैं, वी रिक्वायर सेक्सुअल रिलेशनशिप, आखिरत में इट विल बी डिफरेंट, अलहदा रहेगा. तो वहाँ ऐसा सा मामला नहीं रहेगा कि किसकी बीवी रहेंगी. पहले सब लोग जन्नत में जाएंगे, क्या पता, आप समझे कि नहीं? सब लोग जन्नत में जाएंगे, क्या पता, सब लोग भी नेक रहेंगे, दैट्स अ डिफरेंट सिचुएशन.
ज़रूरी नहीं कि वो औरत हर एक की बीवी रहेंगी, लेकिन अगर सब लोग नेक है तो कुरान मजीद में कहा गया है हर एक को हूर मिलेंगी। हूर मतलब अ ब्यूटीफुल गर्ल, सो ऑल विल बी सेटिस्फाइड, सब लोग खुश रहेंगे, अल्लाह ताला सब लोग को खुश करेगा। यही आंसर है, यही। हाँ, लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो औरत हर एक की बीवी बने आखिरत में। आंसर यही है। खुश है ना आप? दैट वॉज द आंसर, करेक्ट। हाँ भाई साहब, नाम पिंटू रजक था, पेशा स्टूडेंट है, अभी नाम है ताहिर अब्दुल्ला। सवाल यह है कि एक तरफ इस्लाम में ये कहा जाता है कि अपने वालदाओं को मतलब उनकी खिदमत करना ज़रूरी है, तो अगर मेरे ईमान लाने पे उन लोगों को तकलीफ़ है और मेरे ईमान पे, मेरे नमाज पे पढ़ने पे उन लोगों को तकलीफ़ है, तो इस हाल में क्या किया जाए? ईमान पे मतलब कमज़ोरी आती जाती है। भाई साहब ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है। वो कह रहे थे कि वो पहले हिंदू थे, अब इस्लाम कबूल किए, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपको कंग्रेचुलेट करता हूँ, माशाल्लाह। वो कह रहे हैं कि अभी इस्लाम कबूल करने के बाद अगर उसकी माँ या उसके वालिद वालदेन दोनों एतराज़ करते हैं नमाज के ऊपर, तो भी क्या मुझे उसकी इज्जत करना चाहिए, क्या मुझे उनकी खिदमत करना चाहिए? जो भी मैंने तकरीर में कहा वो अपने जगह पर बिल्कुल सही है। आपको अपने वालदेन की खिदमत करना चाहिए, उफ तक नहीं कहना चाहिए। लेकिन कुरान मजीद में जो मैं आयत कोट किया, सूरह लुकमान की सूरह नंबर 31 आयत नंबर 14 में, कि हमने इंसानों से कहा है कि अपने वालदेन से हुस्ने सलूक करे, और तुम्हारी माँ ने तकलीफ़ से तकलीफ़ के बाद तुम्हें जना और 2 साल तक दूध पिलाए, उसके फौरन बाद लिखा है। लेकिन अगर आपके वालदेन आपके साथ जिहाद करते हैं, जद्दोजहद करते हैं आपको किसी और की इबादत करने के लिए अल्लाह के अलावा, यानी आपको शिर्क करने पे मजबूर करते, तो उनकी बात मत मानो, लेकिन फिर भी उनके साथ हुस्न सलूक करो। तो कुरान में ये लिखा है कि आपके वालदेन की इज्जत करो, हुस्न सलूक करो, लेकिन अगर वो अल्लाह के खिलाफ जाते हैं या अल्लाह के रसूल के खिलाफ जाते, उस वक्त आपको उनकी बात नहीं मानना चाहिए, लेकिन फिर भी हुस्न सलूक करना चाहिए। तो वो अगर बोलते नमाज मत पढ़ो, आपको नमाज पढ़ना चाहिए, लेकिन फिर भी उनके साथ प्यार से पेश आना चाहिए। आपका फ़र्ज़ है कि आप आपके वालदेन के, भले वो मुशरिक है, भले वो गैर मुस्लिम है, फिर भी आपको उनके साथ प्यार से पेश आना चाहिए, ये फ़र्ज़ है आपका। अगर आप प्यार से पेश नहीं आएंगे तो आप अल्लाह के ख़िलाफ़ जाएंगे, अल्लाह के रसूल के ख़िलाफ़। लेकिन अगर वो आपसे कुछ चीज़ कह रहे हैं जो शरीयत के ख़िलाफ़ है, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के ख़िलाफ़ है, तो उस वक्त आप उनकी बात मत मानिए, लेकिन फिर भी उनके साथ प्यार से पेश आइए और उनको दावत दो। उनको लगना चाहिए कि मेरा बेटा अभी इस्लाम कबूल करने के बाद इतना दयालु है, ज़्यादा प्यार कर रहा है मुझे, भले मैं उनसे टोक रही है फिर भी प्यार करता है, मेरी खिदमत करता है, मेरी देखभाल करता है, इतना मुतासर होना चाहिए, क्या वो भी इस्लाम कबूल करना चाहिए? होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन। आई एम मिस डी मैकडोनल्ड, आई एम अ स्टूडेंट एंड आई हैव 2 questions टू आस्क ऑफ यू प्लीज। द फर्स्ट वन इज, इन वन ऑफ द फर्स्ट फ्यू चैप्टर्स ऑफ द कुरान इट इज रिटन दैट इफ अ वुमन डिसोबेज हर हस्बैंड He is given full permission to beat her and keep her locked up in solitary confinement, thus withholding her from any intimacy until she toes the line, following whatever he says. If this is the punishment for women, where is the equivalent punishment for the men when they have wronged their women? And my second question is, if you just could... Just one question, I'll answer that, then we'll come to the next question, inshallah. I have to give you 2 opportunities because the earlier question was missed. Behan ne sawal kiya hai, ke Islam mein, Quran mein likha hua hai, कि मर्द को इजाज़त है कि वो अपनी पत्नी को बेहद मारे, मार सकता है, तो क्या ये सही है? लेकिन अगर शोहर ऐसा करे तो क्या बीवी को परमिशन है उसे मारने की? ये उसका सवाल था। जो बहन सवाल कर रही है वो कुरान मजीद की एक आयत का हवाला दीने उन्हें मैं देना चाहता हूँ, सूरह निसा का सूरह नंबर 4 आयत नंबर 34 में, जहाँ लिखा हुआ है कि अगर बीवी शोहर की बात नहीं मानती, कुछ हराम करती या नाफरमानी करती है, तो पहले शोहर बीवी को प्यार से समझाना चाहिए, नहीं समझती है तो उसको डांट ही दे सकता है। उसके बाद बिस्तर पे नहीं साथ में रहना चाहिए, यानी इट्स अ ग्रेटर पनिशमेंट, पहले प्यार से समझाओ फिर डांटी दे के बोलो, फिर बिस्तर पे मत सो साथ में। उसके बाद अरबी लफ्ज़ है दरबा, आप उसको लाइटली मार सकते हैं, और हदीस में आता है कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं ये लाइट मारना की मिसाल है कि मिसवाक से मांगना, मिसवाक मतलब नॉट टूथब्रश, टूथब्रश से अब पीट भी सकते, होता ना हैंकरचीफ या रुमाल से मारना, इट इज़ अ सिम्बॉलिक बीटिंग। और अल्लाह के रसूल फरमाते जब आप बीवी को मारे तो कभी चेहरे पे मत मारो, ऐसा मत मारो कि निशान रह जाए, उसका मतलब ये मारना सिर्फ एक चेतावनी है
कह रहा है आप लिमिट के बाहर जा रही है, तो ये मानना इज मोर ऑफ अ सिंबॉलिक बीटिंग, इट इज नॉट अ फिजिकल पेन। वो शोहर जब बीवी को मारता है उसको दर्द पहुंचाने के लिए नहीं मार रहा है, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने कहा कि चेहरे पे मत मारो, निशान नहीं आना चाहिए, उसका मतलब आस्ते से मारो। क्यों? मतलब ये आप अपनी हद पार कर चुकी है, ये अल्टीमेट वार्निंग है। लेकिन उसी तरीके से अगर शोहर बीवी को अपना हक नहीं दे रहा है उस वक्त ये सेम नहीं हो सकता। क्यों? अगर बीवी शोहर को मारेंगी तो शोहर थोड़ी बीवी को छोड़ेगा, ये कुरान की आयत है, उसके पहले ही सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 34 में कि मर्द के पास ज़्यादा ताकत है, लेकिन उसको इख्तियार है कि अगर शोहर उसको हुकूक नहीं दे रहा है वो शोहर से प्यार से बात करे। अब क्यों मुझे हुकूक नहीं दे रहे? अगर नहीं मानता है तो आर्बिट्रली क्या हो, शोहर की तरफ से एक बड़े को बुलाओ, बीवी की तरफ से बुलाओ, बैठ के बात करो, फिर भी नहीं होता है, हुकूक नहीं दे रहा है, तो वो जाके काजी के पास निकाह फस्क कर सकती है। निकाह फस्क मतलब अगर शोहर उसके हुकूक नहीं दे रहा है, मिसाल के तौर पे रोज़ मारता है, रोज़ गाली देता है, हक नहीं दे रहा है, तो वो काजी के पास जाके निकाह फस्क कर सकती है, मतलब नलिफिकेशन ऑफ द मैरिज। होप दिस आंसर द क्वेश्चन सिस्टर। आपका कोई दूसरा सवाल है तो आप पूछ सकते हैं, आप या दूसरी कोई गैर मुस्लिम खातून। I would like to know a little more about the Ahmadi sect, because I only know that they believe that your Prophet Muhammad is not the last prophet to come, and so could you please tell me a little bit more about them? Bin ka sawal tha ki wo janna chahti thi ye Ahmadis kaun hai, wo janti hai ki wo mante hai ki Muhammad sallallahu alaihi wasallam aakhri nabi nahi hai, wo janna chahti hai. Ahmadi ek aisa firqa hai jo kehta hai ki Muhammad sallallahu alaihi wasallam aakhri rasool nahi hai. कुरान की आयत साफ कहती है सूरह अहज़ाब की सूरह नंबर 33 आयत नंबर 40 में, माँ कान मोहम्मद अबा अहदम मिर्जालकुम वलाख रसूलल्लाह व खातिम नबीन व कान अल्लाह बिकुल शैइन अलीमा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप में से किसी के भी वालिद नहीं हैं, और वो अल्लाह के रसूल है, और वो खातिम नबीन है, अल्लाह सबसे ज़्यादा इल्म रखता है। इससे मालूम पड़ता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल थे और आखिरी नबी थे। लेकिन नबी और रसूल के दरमियान फ़र्क है कि नबी अल्लाह के भेजे हुए नबी होते, इंग्लिश में कहेंगे प्रॉफिट। रसूल वो नबी है जिसके पास रिसालत भी आ चुकी है, जिसके पास रिसालत भी आ चुकी, दैट प्रॉफिट हु हैज बीन गिवन अ मैसेज ही इज कॉल्ड एज अ मैसेंजर। लेकिन जब अल्लाह फरमाते हैं कि आखिरी नबी, उसका मतलब आखिरी रसूल भी, क्योंकि रसूल होने के लिए नबी होना ज़रूरी है, लेकिन हर नबी रसूल नहीं है, हर रसूल नबी है। तो अगर अल्लाह फरमाते आखिरी नबी तो उसका मतलब आखिरी रसूल भी। लेकिन अहमदी लोग, कादियानी लोग कहते नहीं नहीं, नबी का मतलब जिसके पास रिसालत आई पैगाम आया, रसूल मतलब जिसके पास पैगाम नहीं आया। तो एक रसूल की जिसके पास पैगाम नहीं आया वो आने वाले है, और कहते मिर्ज़ा गुलाम कादियान वो रसूल है, जो बिल्कुल गलत तर्जुमा है। वो नबी और रसूल को उलट पलट करते, दे गिव डिफरेंट मीनिंग फॉर बोथ। तो इन्हों गलत मानी लेके कहते हैं कि कुरान में लिखा है कि अल्लाह के रसूल आखिरी नबी है, नबी मतलब ऊंचा दर्जा है, रसूल नीचे आता है, इसलिए रसूल आ सकते हैं, गलत तर्जुमा करते हैं, और कहते हैं कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी रसूल आएंगे, उनमें से एक है मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियान, जो कुफ्र है। कुफ्र मतलब जो इस्लाम के खिलाफ है, कुरान के खिलाफ है, अल्लाह के रसूल के खिलाफ है। दैट द रीज़न आई से दैट डेविएटेड, वो सही मुसलमान नहीं है। जो भी कोई कहता है कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी, आखिरी रसूल नहीं है, दे आर डूइंग कुफ्र, वो मुस्लिम हो नहीं सकते। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन, थैंक यू। अब माइक नंबर 1 से सवाल किया जाए। चंद्रभानु प्रताप, आई एम अ डेंटिस्ट, माई क्वेश्चन इज, यू हैव इन योर लेक्चर यू हैव सेड अबाउट द स्टेट ऑफ डेमोक्रेसी वॉज मोर एडवांस वेन इट वॉज रिटन इन द कुरान, द डेमोक्रेसी वट एवर रिटन इन द कुरान इज बेटर देन वॉट वी प्रैक्टिस राइट नाउ मॉडर्न, कैन यू एक्सप्लेन इट वट इज रियली मीन? भाई साहब ने कहा सवाल है उनका, मैंने तकरीर में कहा कि कुरान में जो डेमोक्रेसी मेंशन है वो आज से बेहतर है। मैंने ये कहा सूरह मुमतहिना में सूरह नंबर 60 आयत नंबर 12 में कहा गया है कि ए रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब खवातीन, जब औरतें तुम्हारे पास आएंगी बयात के साथ, तो मैं एक्सप्लेन कर रहा था बयात जो इस्लाम में है वो मॉडर्न वोटिंग से बेहतर है। डेमोक्रेसी की बात नहीं कर रहा था मैं, मॉडर्न वोटिंग। आज के मॉडर्न वोटिंग में हम क्या करते हैं, हम स्टेट के लीडर को चुनते हैं, चाहे वो इलाके का हो या स्टेट का हो या कंट्री का हो, ठीक है। इस्लाम में जब खवातीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयात लेती है, वो दो चीज़ कर रही है, ये मान रही है कि वो अल्लाह के रसूल है, पॉइंट नंबर 1, जो सबसे हाईएस्ट। सेकेंडली वो ये भी मानती है कि ही इज़ द पॉलिटिकल हेड, वो अमीर भी मानती उन्हें।
तो इट वॉज अ डबल वोटिंग, फार सुपीरियर देन मॉडर्न वोटिंग. एंड ए वुमेन कैन वोट इन इस्लाम, एंड वेन दे वोटेड वॉज फार सुपीरियर देन मॉडर्न वोटिंग. हाउ इट इज फार सुपीरियर? शी वॉज द ओनली वुमेन हु वॉज वोटिंग एट दैट. व्हाट यू हैव सेड, आपने जिनका जिक्र किया, शी वॉज द ओनली वन हु वॉज सेइंग एट दैट टाइम. भाई साहब, मैं कुरान का जिक्र कर रहा हूँ. जब औरतें, खवातीन, मेनी वुमेन केम टू द प्रॉफिट एंड अग्रीड दैट ही वॉज द मैसेंजर, नॉट वन, मैनी. It is trying to say that these people, what they did, it was far superior to modern voting. But how come? It's I don't. Because in normal modern voting, brother. Because this is the way of expressing, not the voting. That's right. Whatever, wherever you have a voting, that time there was a ballot system. Neta udhar kidhar bhi neta dunya mein. Dunya mein kahan neta? It was by voice only. Now the ballot system came. So what I'm trying to say, the women had voting power that time also. Brother, at that time, 1400 years back, the evidence of women wasn't taken. Leave aside voting. So I'm telling you, 1400 years back, Islam gave right to the women even to vote. You are talking about what we are doing now. At that time, witness of women wasn't considered. Do you know that? Even in Judaism, even in Hinduism. So that time, when the world was in ignorance, that time Islam gave right for a woman to be witness, also vote. Hope that answers the question. Assalamu alaikum. My name is Dipan Chakravarti, and I am a student as well. I am pursuing graduation, and I also work in a call center. And my question is, why is it important for a woman to marry a third party if she wants to go back to her first husband after her first husband has given her talaq? Bhai sahab ka sawal tha ki zaruri kyun hai ki agar ek aurat apne shohar ke sath talaq ho jata hai to use dusre se third party se shaadi karna zaruri kyun hai pehle shohar se wapas karne ke liye? Ye sawal hai. Sawal abhi dohraya, jawab de raha hu main. Ye logo ko galat fehmi hai ki agar miyan biwi ka talaq hota hai और अगर वो फिर से शादी करना चाहते हैं, ये गलत फहमी है लोगों की कि उसको तीसरे से शादी करना फ़र्ज़ है. कुरान में साफ तौर पे लिखा हुआ है, सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 228 से लेके 242 तक तलाक के पूरे डिटेल दिए गए, किस तरीके से तलाक दिया जाता है. पहले मैंने कहा था कि आपस में समझौता होना चाहिए, नहीं होता है तो गेट एन आर्बिट्रर, एक बड़े को बुलाओ, शोहर की तरफ से, बीवी की तरफ से समझौता करो. नहीं होता है तो तलाक बोलने के बाद इद्दत के 3 माह है. कुरान में लिखा सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 228 के 3 माह, 3 महीने, 3 मेंस्ट्रुअल साइकिल इज द पीरियड ऑफ वेटिंग. इद्दत 3 महीने के बाद द डिवोर्स इज कंप्लीटेड. लेकिन 3 महीने के दरमियान अगर मियां बीवी वापस में रुजू होना चाहते तो हो सकते, तलाक नहीं होता है. लेकिन अगर 3 महीने तक रुजू नहीं होते और अलग हो जाते और 1 साल बाद उन्हें ख्याल आता है, अरे हमने गलत किया, हम फिर से शादी करना चाहते, तो कुरान की आयत है सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 232, डू नॉट प्रिवेंट द वुमेन फ्रॉम मैरिंग द फॉर्मर हस्बैंड. आप औरतों को अपने पुराने शोहर से शादी करने से मत रोकिए. तो वो औरत फिर से अपने पहले शोहर से शादी कर सकती है, लेकिन नया निकाह नया मेहर, न्यू मैरिज न्यू मेहर. नो नो नो, व्हाट यू आर सेइंग इज अ मिसकंसेप्शन. आई कम टू इट. लोग समझते हलाला की जरूरत है, हलाला जैसी कोई चीज़ कुरान में ही नहीं, उसके ऊपर आऊँगा. लेकिन फिर से शादी करने के बाद फिर से इन लोग ज़िंदगी बसर करते हैं, 3-4 साल बाद फिर से कुछ नाइंसाफ़ी होती है, फिर से तलाक, वही तरीके से समझौता करो, बड़े को लेके आओ, तलाक बोलो, 3 माह रुको, फिर जाओ, फिर से 2 साल बाद याद आता है नहीं वापस से रहेंगे, फिर से शादी कर सकते, फिर निकाह फिर मेहर, फिर से झगड़ा होता है. फिर तीसरी बार अगर तलाक होता है तो अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 230 में, कहते हैं कि तीसरी बार अगर तलाक देंगे तो फाइनल, इसके बाद आप फिर से मियां बीवी नहीं बन, जब तक आप थर्ड को नहीं मैरी करें. इसमें क्यों? ये शादी ब्याह गुड्डा गुड्डी का खेल थोड़ी है. बचपन में गुड्डा गुड्डी का खेल में शादी करो फिर से तलाक दो, 1 दिन में 10 बार शादी कर सकते, बराबर ना? ये जिंदगी गुड्डा गुड्डी का खेल थोड़ी है. 3 महीने लगता है तलाक के लिए, इतना टाइम लगता है, प्राइवेट मीटिंग, फिर बड़े लोग से मीटिंग, फिर 3 माह, फिर जुड़ो प्यार से, एक दूसरे पे कीचड़ मत उछालो, फिर शादी करो. मैंने मेरी ज़िंदगी में किसको भी नहीं देखा जो सही तरीके से तीसरी बार तलाक हुआ, मैं देखा नहीं अभी तक के. 1 बार हुआ देखा होगा, 2 बार, तीसरी बार तो देखा ही नहीं मैं. ये अगर आप गुड्डा गुड्डी का खेल करते तो फिर 1 बार आपने रिजेक्ट किया, 2 बार रिजेक्ट किया, 3rd बार फाइनल, फिर आप दूसरे से शादी करो. आप प्लान नहीं कर सकते, आप दूसरे से शादी करो और रो, और फिर पता लगा आपको मैं पहले शोर से नाराज थी, सिर्फ दिन में 6 घंटा देते थे, ये नया शोर तो 2 घंटा देता है, तो पहला वाला अच्छा. नो, डाल आटे का भाव मालूम पड़ेगा. मेरी माँ मुझसे कहती थी मार्केट जाएंगे तो डाल आटे का भाव, डाल और आटे का भाव, आप समझे ना? तो हो सकता है क्या
मालूम पड़ा मैं मेरे शोहर से झगड़ा करती थी, वो बीवी कहेंगी, मालूम पड़ा का नया शोहर तो पुराने वाले से बदतर है, आप समझ रहे ना। और फिर अगर नए वाले से डिवोर्स हुआ, सेम तरीका, आपस में समझौता, प्लानिंग नहीं। अगर प्लानिंग करेंगे कि एक रात तुम्हारे साथ सोऊंगा और फिर तलाक देना, ये हराम है, आप समझ रहे ना। ये कुछ लोग करते हैं, मैं जानता हूँ, मुस्लिम माशरे में वो हराम करते हैं। प्लानिंग करना, तुम्हारा शोहर बनूंगा, एक रात बाद तलाक दूंगा, फिर तुम शोहर शादी करना, ये हराम है। कुछ लोग करते हैं, गलत करते, कुरान में ऐसा नहीं लिखते। तो अगर तीसरी बार तलाक के बाद या पहली तलाक के बाद भी, पहले बार तलाक दिए, दूसरे से शादी किए, फिर पता लगा सही नहीं, तो वापस जा सकते, आप समझे ना। तो ये जो है ज़रूरी है थर्ड पार्टी के पास जाना, अगर तीन बार सही तरीके से तलाक हो तो। तो इस्लाम में इतनी छूट है माशाल्लाह, और इतना सही मजहब है, इट इज़ द मोस्ट प्रैक्टिकल वे ऑफ लाइफ। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय नेम इज़ ज़ाहिद एहसान, बाय प्रोफेशन आई एम ए टेलर। माय क्वेश्चन इज मुस्लिम वुमेन इज लायबल फॉर द मेंटेनेंस लॉन्ग लाइफ आफ्टर डिवोर्स। भाई साहब का सवाल है कि इस्लाम में ख्वातीन को तलाक के बाद, डिवोर्स के बाद लाइफ लॉन्ग मेंटेनेंस मिलता है क्या? इस्लाम में जो हुकूक है ख्वातीन के, वो अल्हम्दुलिल्लाह इतने अच्छे हैं कि तुम्हारे लाइफ लॉन्ग मेंटेनेंस से अच्छे। इंडियन लॉ में लाइफ लॉन्ग मेंटेनेंस है। कुछ साल पहले कितना देते थे? 400-500 रुपये, और कितना अभी ज़रा बढ़ गया है। वो क्या है? इस्लाम में मेहर है। मेहर मतलब शादी के टाइम पे ही मेहर मुकर्रर कर सकते। कुरान की आयत है कि आप सोने का पार्ट भी दे सकते। कौन से इंडियन कोर्ट में सोने का पार्ट देते लाइफ लॉन्ग मेंटेनेंस? तो इस्लाम के अंदर मेहर है। मेहर की कई वजह हो सकती है। वो मेहर लेके अपने वालदेन को दे सकती है, अपने लिए फ्यूचर की रह सकती है, तलाक के बाद काम आ सकता है। लेकिन जब तलाक होता है तो इद्दत के दरमियान जो 3 माह है उसका मेंटेनेंस शोहर देता है। अगर माँ पेट से है तो जब तक वो बच्चा जन्म देती है उस टाइम तक उसका मेंटेनेंस भी होता है, और अगर बीवी के पास बच्चे हैं तो जब तक बच्चा बालिग होता है उस टाइम तक बच्चे का मेंटेनेंस शोहर देगा। लेकिन लाइफ लॉन्ग क्यों नहीं? क्योंकि इस्लाम में मेहर तो उसका है, वो मेहर कुछ भी पूछ सकती है, अगर कम पूछे तो उसकी गलती, मेहर तो मिल गया। क्योंकि डिवोर्स होने के बाद औरत वापस से नई शादी कर सकती। उसके बाद अल्लाह के रसूल कहते हैं कि सबसे बेहतरीन वो चैरिटी में जो माँ बाप अपनी डिवोर्स बेटी को अच्छे से देखभाल करते। तो माँ बाप देखभाल कर सकते, भाई कर सकता है, भाई ने करा तो माशरा करेगा, माशरा ने करेगा तो इस्लामिक स्टेट करेंगी। और अगर कहेंगे कि शोहर को देना चाहिए तो मुझे एक नया लेक्चर देने पड़ेगा, मेंस राइट्स इन इस्लाम, आदमी के हकूक। क्योंकि इमेजिन उसको मेहर भी देने का है, इद्दा का मेंटेनेंस भी देने का है, लाइफ लॉन्ग बोलेंगे, वो नई शादी करेंगे उसको नया मेहर देने का। आदमी पे जुर्म थोड़ी करना चाहता अल्लाह ताला। तो आदमी जब मेहर दिया, अगर डिवोर्स हो गया, औरत का तो इतने ख्याल रखने वाले लोग हैं, बाप है, भाई है, बेटे है, माशरा है, वो नई शादी कर सकती, उसका नया शोहर उसको दूसरा मेहर देगा। ये आदमी जो डिवोर्स हो गया, वो जब नई शादी करेगा उसको नया मेहर देने का। तो नया मेहर देने का, पुराने बीवी को मेंटेन करने का, तो मुझे नया लेक्चर देने पड़ेगा, मेंस राइट्स इन इस्लाम, आदमी के हुकूक। तो अल्लाह ताला जस्ट है, बराबर है, औरत ऊंची नहीं है आदमी से, आप समझे ना। तो इसीलिए अल्लाह सुबहानहू ताला ने सही इंतजाम किया है, लेकिन खवातीन का ख्याल भी रखा है कि अगर उसको ज़रूरत पड़े तो माशरे के दूसरे लोग उसका ख्याल रखेंगे। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नीरज ढेंगरा है, और काम वैसे मैं बहुत कुछ करता हूँ, लेकिन उससे आपको मेरी हकीकत पता नहीं चलेगी। पर इतना है कि एक सवाल का ही है, पर छोटे में से भी इतना पूछना चाहूँगा जाकिर साहब, मेरे ख्याल से आप परसों मतलब फ्राइडे को, शायद आप फ्राइडे को दोपहर को यहाँ पर आए थे, दोपहर के समय यहाँ देखने के लिए कि अरेंजमेंट कैसे चल रहे थे। मैंने सोचा कि शायद सिंस आप इस औरतों के बारे में इक्वालिटीज़ की बात करोगे, उनको बराबर का यहाँ दर्जा दोगे, उनको बराबर में यहाँ आधा बैठाओगे, आधे यहाँ जगह रखोगे, भले ही अगर वो औरत कम है तो उनको कम से कम आगे बैठने का मौका मिलता, लेकिन उन्हें नहीं मिला। मुझे समझ में नहीं आया कि ऐसा कैसे हुआ। भाई साहब ने अच्छा सवाल किया है। मैं जुम्मा को नहीं आया, मैं शनिचर दोपहर को आया था, कल दोपहर को। हाँ जी, बट उसमें तो कोई तब्दीली नहीं हुई सवाल में, कि मैं जब एक दिन पहले आया और इंतज़ाम देखा तो औरतें को बराबर क्यों नहीं दिए? क्वांटिटी वाइज तो बराबर देने सकते, बराबर दिए थे, इतना बड़ा किया था, औरतें नहीं आए तो कम कर दिए। पहले क्वांटिटी पे आऊँगा फिर पोजीशन पे आऊँगा, पोजीशन पे भी आऊँगा इंशाल्लाह, जवाब दूंगा इंशाल्लाह, आपको ही मौका दूंगा। तो पहले अगर क्वांटिटी की बात होती है तो अक्सर जब मैं तकरीर करता हूँ तो बॉम्बे के अंदर तकरीबन 25-33% खवातीन आते हैं, तकरीबन 1/4 to 1/3। मैं ओमान में गया था तो 50% खवातीन थे। तो मैंने कहा भाई इतना बहुत क्यों ब्लॉक करके रखे, बट अल्हम्दुलिल्लाह 6000 पब्लिक, तकरीबन 3000 खवातीन थे। यहाँ भी काफ़ी रखे थे,
कमाने की वजह से कम कर दिए। मर्द हालांकि कम से कम 7-8 गुना ज़्यादा है, फिर भी दो मर्द एक औरत को सवाल। अगर हकीकत में सही हक करने का चाहे तो मर्द के लिए 6 माइक्रोफोन होना चाहिए, खवातीन में एक। तो खवातीन को मैं ज़्यादा इख्तियार दे रहा हूँ, बराबर कि नहीं? यानी खवातीन हालांकि सारे मजमे में 15% भी नहीं होंगी मेरे हिसाब से तकरीबन, यानी मर्द 6-7 गुना ज़्यादा है। तो अगर बराबर हिसाब करने का है तो मर्द के माइक्रोफोन आ जाए 6-7, औरत के फिर भी मैंने कहा नहीं, मर्द के तो औरत के। जहाँ तक कि पोजीशन का सवाल है, पोजीशन में भाई साहब जब हम औरत को इज्जत देते हैं, अब बेटा बोलो काफ़ी है जी, भाई साहब ना बोलो, बेटा बोलो काफ़ी, आपसे बहुत छोटा हूँ। आपकी उम्र क्या है? 30 का हूँ, 30 है, मेरी उम्र 40 है, तो भाई साहब कहूँगा अच्छा मैं अंकल कह लूँगा। मेरे बेटे की उम्र सिर्फ 12 साल है। चलो ठीक है, माफ़ किया क्या मैं इतना बूढ़ा लगता हूँ क्या? मेरे इल्म के ऊपर उम्र को जांचने की कोशिश मत कीजिए। आप सही पहचान रहे हैं। और 40 भी अब भी हुआ 3 महीने पहले। तो मैं कह रहा था कि क्यों हमने औरतों को आगे नहीं रखा, इसकी वजह थी। वजह यह है कि कैमरा दिख रहा है आपको, कम से कम 7 कैमरा लगे इधर उधर घूम रहे। तो हमारा एक उसूल है कि हम ज़्यादा औरतों की नुमाइश नहीं करना चाहते। अगर क्लोज रहेंगे तो क्लोज अप जाएगा, अगर लड़की खूबसूरत होगी शायद आप उसको देखेंगे, आप नहीं मतलब बाकी लोग, फिर हिजाब टूट जाएगा, आप समझे ना? तो हमारा उसूल है कि हम औरत को इज्जत देते, लेकिन इज्जत देते टाइम पर कोई गलत आदमी उसको घूर घूर के देखा, सपोज मेरी बहन आ जाएंगी और कोई आदमी घूर के देखेगा मुझे अच्छा नहीं लगेगा कि मेरी बहन को कौन घूर के देख रहा है, तो मैं कहूँगा कैमरा हटाओ। तो इसीलिए दूर रखा है, तो लॉन्ग शॉट। मैं यही सोच रहा था कि डाइस में भी एक औरत होनी चाहिए, वो भी नहीं है। वही बोलूँगा मैं, वो भी सवाल का जवाब दूंगा, डाइस का भी जवाब दूंगा। जब लॉन्ग शॉट होता है तो हमारा उसूल रहता है कि खवातीन को दूर से दिखाना। और हमने एक सैटेलाइट चैनल शुरू किया पीस टीवी, जब खवातीन को क्लोजअप दिखाते तो 3 सेकंड से ज़्यादा नहीं दिखाते, तो कुरान में लिखा ना कि घूरो मत। तो इसीलिए हमारे उसूल खवातीन को हिफाजत करने के लिए। नहीं तो आप देखेंगे ना फैशन टीवी, जूम टीवी देखते? हाँ जी। जूम टीवी पे देखते क्या करते? जूम कर देते। हाँ, जूम इन करते हम, जूम आउट करते हम, जूम आउट करते वो जूम इन करते, यही फ़र्क है। हम खवातीन की इज्जत करते लेकिन साथ साथ उनको स्क्रीन भी दिए हुए, स्क्रीन है ना मुझसे बड़ा उधर नज़दीक है स्क्रीन, तो और साफ देख सकते मुझे, आप समझे ना, वो मुझे और साफ देख सकते हैं। यहाँ तक कि खातून का सवाल या स्टेज के ऊपर, हमारे इदारे में इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन में 10 खवातीन है जो तकरीर करते हैं, लेकिन जब वो तकरीर करते सिर्फ औरत सुनते हैं। हम नहीं चाहते कि वो तकरीर करते टाइम पे गैर मर्द उनको घूरे। तो जब वो तकरीर करते, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बीवी जो है माशाल्लाह अमेरिका में तकरीर की है, कैनेडा में की है, सऊदी अरेबिया में की है, दुबई में की है, श्रीलंका में की है, मलेशिया में, सिंगापुर में, माशाल्लाह हज़ारों खवातीन हैं तकरीर की है, मजमा बड़ा है अलहमद। लेकिन हम नहीं चाहते कि तकरीर करते वक्त हम हिजाब को मेंटेन करते। जब और भी मर्द है तो तकरीर कर सकते हैं, तो इसीलिए हम उनकी शूटिंग नहीं करते, आप समझे ना। तो इसीलिए इस्लाम में इज्जत दी गई औरत को। और यहाँ स्टेज के ऊपर भी इंटरमिंगलिंग होएगा ना, इंटरमिंगलिंग होएगा, यहाँ भी स्टेज पे कैमरा क्लोजिंग जाएगा, आप समझे ना। तो इसीलिए हम खवातीन की इज्जत करते। लेकिन अगर सिर्फ खवातीन है ऑडिटोरियम में तो माशाल्लाह 1 या 10 खवातीन स्टेज पर बैठते और लंबी लंबी तकरीर करते पूरे दिन के लिए, कोई एतराज़ नहीं, लेकिन सिर्फ खवातीन सुने। तो इसीलिए हम चाहते हैं कि हमारे खवातीन को हम इज्जत दे। ये इज्जत देने के लिए और महफूज रखने के लिए तरीका इस्लाम ने तैयार किया है। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। और कोई सवाल आते? डेफिनेटली जाकिर साहब, मुझे एक बात ज़रूरी कहनी थी। आज आप यहाँ पर वुमेंस राइट के बारे में बात कर रहे हो। जी हाँ। देखिए, सवाल जो हर इंसान चाहता है और हर इंसान के दिमाग में घूमता है वो ये होता है कि हकीकत में सच क्या है। मेरे ख्याल से सच इंसानियत होनी चाहिए, धर्म एक इंसानियत, ह्यूमैनिटी। सो वी शुड टॉक अबाउट ह्यूमैनिटी फर्स्ट। आई थिंक धर्म, हर धर्म, मैं ये नहीं कहता कि आप, यू ऑलवेज टॉक अबाउट कॉमन टर्म्स, मैं आपके बहुत सारे शोज देखा हूँ, यू टॉक अबाउट कॉमन टर्म्स, बट वाई बाय अ नेम, वाई नॉट बाय अ नेम एज ह्यूमैनिटी। भाई साहब ने बहुत अच्छा सवाल किया कि आप इतनी अच्छी अच्छी बातें कर रहे लेकिन ह्यूमैनिटी क्यों नहीं कह रहे? नहीं नहीं, मैं ये नहीं कह रहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि हम एक धर्म, एक सोच, इंसानियत, बस उतना सोच के चले, तो क्या आपको लगता है कि कोई भी इंसान कुछ गलत कर पाएगा? कहीं पर कोई औरत को अलग से पर्दा करना पड़ेगा? जैसे आपने एक एग्जांपल दिया था पहले सवाल पे कि जो मिनी स्कर्ट पहने और जो बुरखा पहने तो मिनी स्कर्ट पे नज़र पड़ेगी, पर अगर वो इंसान खुद पढ़ा लिखा हो जिसकी नज़र आ रही है, तो क्या आपको लगता है वो स्कर्ट वाली पे भी अलग से नजर रखेगा? भाई साहब ने बहुत अच्छा सवाल किया। गलती तो उसकी है जो अलग से देख रहा है। बहुत अच्छा सवाल है भाई साहब, बहुत अच्छा सवाल है। पहला सवाल, मेरे कई सवाल है, मैंने आपको पहले ही कहा था जी? मैंने पहले ही आपको कहा था कि हमारे कई सवाल है। इंशाल्लाह मुझे मौका सिर्फ 2 दिन के, 2 सवाल लेके आएंगे, वापस आपके पास आएंगे जरूर। भाई साहब ने पहले सवाल किया था
कि ह्यूमैनिटी क्यों नहीं, ह्यूमैनिटी होना चाहिए मतलब इंसानियत, ये धर्म क्यों, इस्लाम हिंदुइज्म धर्म क्यों, इंसानियत होना चाहिए। और फिर सवाल किया कि अगर अच्छा इंसान रहे तो रूल रेगुलेशन की ज़रूरत नहीं, उसके मिसाल में बाद में दूंगा। पहले सवाल उन्होंने कहा, भाई साहब इस्लाम में आप अच्छा मुसलमान बन नहीं सकते तब तक जब तक अच्छे इंसान नहीं है, पहले अच्छा इंसान होना ज़रूरी है, आप समझ रहे, आप जब तक अच्छे इंसान नहीं है तब तक आप अच्छे मुसलमान बन ही नहीं सकते, समझा, पॉइंट नंबर वन। पॉइंट नंबर टू, लेकिन सिर्फ अच्छा इंसान होना काफ़ी नहीं हमारे लिए, आप समझे ना, अच्छा इंसान मतलब जस्ट पास स्कूल, हम चाहते हैं ग्रेजुएशन हो। आपके इतने करीब आना, आपसे इतनी बात करना, मैं पहले आपके दो सवाल का अच्छा जवाब दूं, मैं साहब प्लीज सर प्लीज, बाकी लोग भी ठहरे, डेफिनेटली मैं पहले दोनों सवाल का जवाब दूंगा और फिर आप ही बताऊंगा। हाँ जी, मैं रूंगा या डरो मत, इंशाल्लाह आपको वक्त दिया जाएगा। तो अच्छा इंसान होना जरूरी है, लेकिन पहला नंबर पे आप बोलते धर्म की क्यों बात कर रहे हैं, मैं धर्म की इसलिए बात करता हूँ क्योंकि लोग धर्म को मानते हैं और मैं यकसानियत पे बात करता हूँ, बिल्कुल सही कहा आपने, सिमिलैरिटीज नॉट डिफरेंसेस। तो मेरा सही मकसद है आपस में यकसानियत का। और आप जो बोलते हैं कि धर्म की बात क्यों, इंसानियत की बात किसके बलबूते पे करूँ, क्या गांधी जी के, किसके बात, कोई तो होना चाहिए। तो मैं कहता हूँ कि उसकी बात मानो जो हमारा बनाने वाला है खुदा, आप समझ रहे कि नहीं। आप जो कहेंगे इंसानियत है, मैं शायद वो बात नहीं मानूंगा, डिफरेंस होगा ना, कई बात हमारा यकसा रहेंगे, कई बात नहीं भी रहेंगे, आप समझ रहे कि नहीं, कितने बात में वी मे डिफर, लाइक आप कहेंगे कि आगे रखो, मैं कहूँगा पीछे रखो तो झगड़ा होगा। तो इसीलिए उसकी बात माने जिसने हमें बनाया। आप और हम इंसान को जानते हैं, सबसे बेहतर कौन जानता है, हम आपको बनाने वाला, डॉक्टर होने के नाते मैं शायद आपसे ज़्यादा बेहतर जानता हूँ क्योंकि मैं स्टडी किया हूँ। लेकिन जितने डॉक्टर दुनिया में बेस्ट डॉक्टर हो, सबको मिला के उससे ऊपर है हमारे बनाने वाला, हमारा खालिक हमको बनाने वाला, वो जानता है कि दिमाग किस तरीके से इंसान का चलता है। तो वो जो हमें कहता है वो सबसे बेस्ट है। इसीलिए इस किताब में आपको एक भी वर्स, एक भी अल्फाज नहीं मिलेगा जो इंसानियत के खिलाफ है। आपको गलत फहमी हो सकती है कि ये खिलाफ हो सकता है, गलत फहमी, लेकिन इंशाअल्लाह अगर गलत फहमी है तो मौका देते लोग को सवाल पूछने का, तो क्या मैं आपको जवाब दे सकूँ क्यों ये गलत फहमी है, तो गलत फहमी को दूर करता हूँ मैं। तो मेरा ये दावा है कि कुरान के अंदर, क्योंकि अल्लाह की आखिरी किताब है, इसके अंदर एक भी आयत इंसानियत के खिलाफ नहीं। जितने पहले किताबें आए उसके अंदर मिलावट हो चुकी है। मैं कभी भी ये नहीं कह सकता हूँ कि हमारे बनाने वाला खुदा ने कहा है कि जब आपका शोहर मर जाए उसकी चिता में आप भी मर जाओ। तो मैं ये कहता हूँ ये किताब में मिलावट है, किसके तरफ से, इंसान की तरफ से। खुदा कभी लिख ही नहीं सकता ऐसा, खुदा कभी कह सकता है कि औरत को इल्म मत दो, लिखा है लेकिन वेद में, कुरान में क्या लिखा है, पहले हिदायत इल्म दो औरत और मर्द को। अगर कोई मुसलमान नहीं देख रहा गलत कर रहा है, उसको सजा होगी, आप समझ रहे नहीं, मुस्लिम को मत देखो। तो इसीलिए मैं जब कहता हूँ इस्लाम, इस्लाम के मानी है अमन, इस्लाम के मानी सिल्म से आता है, अपनी सारी ख्वाहिशें अल्लाह के हवाले करना, खुदा के हवाले करना। तो इस्लाम का मतलब है अमन हासिल करना अपनी सारी ख्वाहिशें खुदा के हवाले करने के बाद, और जो भी शख्स ऐसा करता है उसे कहते हैं मुस्लिम। मैं तकाबिले मज़ाहिब का स्टूडेंट हूँ, मैं ये कहना चाहता हूँ, अच्छी बात सिर्फ लेता हूँ और बोलता हूँ कम अज़ कम इसके ऊपर तो अमल करो। आपके वेद में भी लिखा हुआ है अबाउट मॉडेस्टी, बाइबल में भी लिखा हो जो मैं कर चुका हूँ मेरे कसट में, तो मैं यकसानियत लेके आ रहा हूँ। तो आप अगर कहेंगे कि इंसानियत की बात क्यों नहीं करते, तो इंसानियत की तो कर रहा हूँ, मेरे पूरे तकरीर में एक भी गैर इंसानी बात की मैंने, एक भी गैर इंसानी बात की नहीं की। तो जब मैं आज एक भी गैर इंसानी बात नहीं किया हूँ, अगर मैंने कोई गैर इंसानी बात किया तो आप कह सकते हैं जाकिर भाई आप गैर इंसानी बात कर रहे हैं। मैं पूछ रहा हूँ आपसे, मैंने कोई गैर इंसानी बात की नहीं की, आप समझे ना, तो मैं इंसानियत की बात कर रहा हूँ। आपका दूसरा सवाल क्या था भाई साहब? देखिए वक्त के साथ हर चीज़ बदलती है। आपने कहा अकॉर्डिंग टू बाइबल एंड कुरान, जैसा लिखा था कि आदम एंड ईव दे वर द फर्स्ट पीपल जो पहले आए, उसके बाद जैसे आपने बताया कि हैविंग सेक्स विद द सेम बर्थ, आपने कुछ ऐसा बताया था कि दे कांट मतलब हैव रिलेशंस। तो वक्त के साथ जैसे ये चीज़ें बदली, वैसे वक्त के साथ जैसे आपने अभी बताया कि कुरान सबसे आखिर में आया, लास्ट में आया, जो मुझे खुद पता नहीं, क्योंकि मैं आज मेरा मानना यह है कि शायद हर चीज़ ऊपर वाले ने कहीं किसी सोर्स से इंसान को भेजी, और ये आज कुरान आए हुए कई अरसा, कई बरसों और कई वक्त गुजर चुका है। मेरे ख्याल से इसमें भी कई बदलाव आने चाहिए, जहां पर इंसानियत को बहुत हक मिलना चाहिए। आज के दिन में आज आप उतने कहते हो जितना इसमें बाउंडेशन आपको दिया गया, आपको जो लिखा हुआ है आप वहीं तक बोलते हो, लेकिन उसके आगे कई चीज़ें, ये सवाल नहीं है, ये एक दरख्वास्त है। मैं सिस्टम बदल नहीं सकता,
मुझे इतनी हक नहीं है, मैं आपसे बात कर सकता हूँ लेकिन शायद आप सारी दुनिया से बात कर सकते हो। अल्लाह ताला जितनी हरे को, बिल्कुल सही, जितना अल्लाह ताला हरे को हिदायत देता है, जितना कुव्वत देता है, उतना अल्लाह ताला काम भी निकालता है माशाल्लाह। भाई साहब का सवाल था कि जिस तरीके से इंसानियत आगे आगे बढ़ती है उस तरीके से उसूल बदलते जाते हैं, बिल्कुल सही, लेकिन बुनियादी उसूल वही है। बुनियादी उसूल है कि खुदा एक है, एकदम, उसकी इबादत करो, उसके अलावा किसी की मत करो, खुद परस्ती मत करो। तो ये उसूल वेदा में भी है, ये उसूल बाइबल में भी है, कुरान में भी है, लेकिन जो स्मॉल एस्पेक्ट्स है दैट में चेंज। और 1400 साल पहले अल्लाह ने आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। जब आखिरी पैगंबर भेजा, अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह मायदा में सूरह नंबर 5 आयत नंबर 3 में कि दिस डे आई हैव कंप्लीट माय फेवर ऑन यू एंड हैव चोजन फॉर यू इस्लाम। इस दिन मैंने मेरा फेवर इंसानियत पे कंप्लीट किया और आपके लिए चुना इस्लाम। इस्लाम माने आप अमन हासिल करेंगे अपनी ख्वाहिशें अल्लाह के हवाले करने के बाद। इसके बाद इवन द माइनर रूल जो है वो फिक्स हो गए, इसके बाद बदलेंगे नहीं, क्योंकि अल्लाह के आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। अभी ये जब आखिरी है इसके बाद देयर बी नो एडिशन। तो आज की तारीख में हमें फॉलो करना चाहिए आखिरी पैगाम कुरान और आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसका जिक्र वेद में भी है। तो सारी किताबें कहती है कि एक खुदा को मानो, बुत परस्ती मत करो, और पैगंबर आएंगे उसमें से आखिरी पैगंबर होगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसकी बात मानो। तो आप वेद भी पढ़ेंगे तो ये लिखा है, बाइबल पढ़ेंगे भी ये लिखा है। तो आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, इसके बाद कोई भी पैगंबर नहीं आएगा। अगर कोई भी कहता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कि उससे वही आती है तो उसको साइकेट्रिस्ट के पास जाना चाहिए। कोई कहते हैं कि अल्लाह ताला मुझसे डायरेक्ट बात करके वही नाजिल कर रहा है तो उसको ज़रूरत है साइकेट्रिस्ट की, वहाँ तक शायद रास्ते नहीं खुले, शायद ऐसा हो सकता, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान में कि इस कुरान को कोई बदलेगा नहीं, अल्लाह ताला हिफाजत करेंगे। और कुरान में लिखा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है, उसके बाद अगर कोई भी दावा किया मैं पैगंबर हूँ उसका मतलब अल्लाह झूठ बोल रहे हैं, नऊज़ बिल्ला, तो हो ही नहीं सकता है, आप समझे ना। तो अल्लाह तो सच ही बोलेंगे, तो अल्लाह जब सच बोल रहे और कह रहे कि आखिरी पैगंबर है, इसका मतलब इसके बाद आप चाहे इंडिया में रह रहे या सऊदी अरेबिया में या पाकिस्तान में या अमेरिका में, आपको मानना चाहिए आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आखिरी किताब कुरान शरीफ। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन, थैंक यू। अगला सवाल माइक नंबर 3 से खातिम की ओर से हो गया। दिस इज अर्पिता सोलोमन, आई एम अ स्टूडेंट। माय क्वेश्चन टू यू इज, वाज जीसस रियली क्रूसिफाइड ऑर नॉट? Was Jesus Christ crucified or not? Yeah, because I've heard many Muslims saying that he was not crucified. Okay, sisters asked a common question. She's asking, was Jesus Christ, peace be upon him, crucified or not? For the detailed reply, you can refer to my video cassette. It was the debate between myself and a Christian missionary. Was Christ really crucified? In a nutshell, I'll give the reply. According to the Quran says in Surah Nisa, chapter number 4, verse number 157, وَمَا قَتَلُهُ وَمَا قَتَلَبُهُ. They killed him not, neither did they crucify him. وَلَاكِنْ شُبِّيَ عَلَوْمُ. It was only made to appear so. All those who differ are full of doubts. إِلَّا تِبَا ذَنْ. With only conjectures to follow. For assuredly they killed him not. So according to the Quran, he was not crucified, he was not killed. I believe you're a Christian, sister, correct? Yes, I am. And yes, our Bible says that Jesus. So sister, wait, I haven't completed my answer. Since you're a Christian, you may not believe in the Quran. I keep the Quran aside. I speak from the Bible. I can give you many proof from the Bible that Jesus Christ, peace be upon him, was not crucified. But this is not a time of a lecture. I'll just show you one very important sign. If you read the Gospel of Matthew, chapter number 12, verse number 38 to 40, when people ask Jesus Christ, peace be upon him, oh master, show us wonders and miracles. So Jesus Christ, peace be upon him, says, ye evil and adulterous generation, no sign shall be given to you except the sign of Jonah. For as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of the whale, so shall the Son of Man be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Now, every Christian knows the sign of Jonah. You don't have to be a scholar of the Bible because it is taught to us in school, in the Christian missionary school, at Sunday school, in comic strips. If we know that Jonah is mentioned even in the Quran, somewhat similar, Yunus alayhi salam. In the Bible, Jonah was asked by Almighty God to go to Nineveh and deliver the message. He runs away from there. He goes to Joppa. Now, while he's going sailing in the ship, a storm comes in the sea. It was the superstition of that time that if a person runs away from his master, because he disobeys the master, a storm will come. So they take out lots. Who is the one who ran away from the master? So Jonah volunteers. Peace be upon him. He says that, I'm the person, throw me overboard. So because he volunteers, they don't have to break his arm or leg. And as per the superstition, they throw him overboard. Now, when they throw him overboard in the raging sea, as per the story of Jonah, when Jonah was thrown overboard, he was alive. When he's thrown in the sea,
he ought to die in a raging sea where there is a storm. When someone is put into the storm, in the sea, should die, but he does not die because it's a miracle. A fish comes and gobbles up Jonah. He ought to die. He does not die. He's alive. The fish takes him around the sea 3 days and three nights. Out of suffocation, the person ought to die. He does not die. It's a miracle. Later on, the fish vomits him out on the shore. He's alive. He's alive, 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 alive. A miracle of a miracle of a miracle of a miracle. So Jesus Christ, peace be upon him, says, as Jonah was 3 days and three nights in the belly of the fish, so shall the Son of Man be 3 days and three nights in the heart of the earth. So if Jonah was alive, how should Jesus Christ be in the heart of the earth? After he was taken down from the cross, should he be dead or alive? If he has to be like Jonah, if Jonah was alive, Jesus Christ also should be alive. So this proves that Jesus Christ, peace be upon him, did not die on the cross. He was alive. So this is a way of proving that Jesus Christ, peace be upon him, did not die on the cross, as the Quran says, the same thing. For more details, refer to my debate, was Christ real?